बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको चिकन कढ़ाई की रेसिपी बताना सिखाऊंगी। इसके लिए आपके अज्जा हैं टमाटर, नमक, कोरिएंडर, ग्रीन चिली एंड चिकन। मैंने घी गरम करने के लिए रख दिया है। अब आप इसमें जो है वो सबसे पहले इसमें आपको ग्रीन चिली डलती है। आप इसको थोड़ा सा कड़क कड़क होने दें ग्रीन चिली को। आंच अगर आपको थोड़ी सी इसको कम करनी है तो कम कर दें। आप देखेंगे जब ग्रीन चिली इस तरह से कड़क होने लगे तो आप इसमें, मैंने तकरीबन आधा कप ऑयल डाला है। थोड़ा सा ऑयल इसमें ज़्यादा डलता है। अब आप इसके अंदर चिकन डाल दें। इसके साथ आप इसमें जो है वो थोड़ा सा चिकन को हिला दीजिएगा। साथ ही साथ आप इसके जो है वो टमाटर भी डाल दें। टमाटर को मैंने साबुत करके रखा हुआ है इस तरह से, और इसमें आप तकरीबन आधा स्पून, इतना तकरीबन आप इसमें अभी फ़िलहाल नमक डाल दें, बाद में हल्का जायका हो जाएगा। मुझे तो इसमें क्योंकि नमक कब कहीं कहीं तेज़ होता है और कहीं कहीं तेज़ नहीं होता है। आप इसके बाद सारी चीज़ों को मिला दें इस तरह से, ठीक है। लेकिन आपका टमाटर जो है ना वो इसमें मिक्स नहीं होना चाहिए। ये सारी चीज़ें ना, चिकन इसके साथ फ्राई हो जाएगा, टमाटर अलग से सॉफ्ट हो जाएगा, इसी ग्रीन चिली के अंदर चिकन सॉफ्ट हो जाएगा। फिर आप इसका ढक्कन लगा दें। आप इसमें देख रहे हैं जब ढक्कन लगा दें, आंच आप भले इसकी तेज़ कर दें। बाकी मैं आपको बताती हूँ।